वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो सब दोस्त? खैरियत से हो? माशाल्लाह आज आपको 8 से 9 बकरे दिखा रहा हूँ और बिल्कुल गुलाबी वाइट नुकरे, किसी को भी कोई दाग नहीं है और 10 साढ़े 10 महीने की उम्र में माशाल्लाह प्योर गुलाबी, माशाल्लाह अच्छी हाइट में और बिल्कुल वाइट नुकरे माशाल्लाह से। एक एक करके भी भाइयों को दिखाते हैं जानवर माशाल्लाह से, इनकी हाइट और ख़ूबसूरती देखें और प्योर नस्ली जानवर आपको दिखा रहे हैं माशाल्लाह। न्यू वीडियो आज आप भाइयों के लिए स्पेशली, और अल्हम्दुलिल्लाह से पूरे पाकिस्तान से मेहमान आते हैं जानवर लेने के लिए। आपसे भी हमारी यही रिक्वेस्ट है, आप भी आए हमारे फार्म का विज़िट करें और रेट चेक करें, बिल्कुल सस्ते और कम प्राइस में इंशाल्लाह। और ये बकरे अल्हम्दुलिल्लाह से प्योर नुकरे राजनपुरी आपके सामने हैं और एक एक करके भी आपको दिखाते हैं। और सबसे पहले अब आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें और फेसबुक पेज को भी लाइक फॉलो करें ताकि आपको हर रोज़ की अच्छी वीडियो और सस्ती वीडियो इंशाल्लाह सस्ते जानवर आपको दिखाएं। माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ें हैं और सारे खूबसूरत। आखिर में एक खसी बकरा भी है, वो भी आपको दिखाएंगे इसी वीडियो में। वो खड़ा हुआ है सामने माशाल्लाह जी, ये चेक करें जी फ्रेंड्स। ये नंबर 1 पे आ रहा है माशाल्लाह। ये देखें प्योर गुलाबी और हाइट लेंथ चेक करें माशाल्लाह से। ये होते हैं नुकरे प्योर गुलाबी राजनपुरी बकरे माशाल्लाह से। ये चीज़ें देखें माशाल्लाह बहुत प्यारे और ज़बरदस्त चीज़ें माशाल्लाह से मौजूद हैं। और ये नंबर 1 पे आ रहा है झालर में नकोड़े में प्योर वाइट नुकरा राजनपुरी माशाल्लाह। ये चेक करें जी माशाल्लाह, ठीक है। ये नंबर 1 पे आ गया है। और ये नंबर 2 पे आ रहा है माशाल्लाह। ये भी चेक करें, झालर नकोड़ा और हाइट लेंथ माशाल्लाह चेक करें। खूबसूरत क्वालिटी है माशाल्लाह से और लंबे कान है और बिल्कुल बेहतरीन चीज़ और ज़बरदस्त चीज़ माशाल्लाह से। चेक करें आप, इसको एक टांग पे निशान है और एक कान के ऊपर भी माशाल्लाह से। बाकी चीज़ें देखें माशाल्लाह बिल्कुल वीआईपी माशाल्लाह नस्ली जानवर हैं। थोड़ी सी खिदमत हो जाए 8 महीने माशाल्लाह अच्छे पैसों में सेल होंगे इंशाल्लाह। और ये नंबर 3 पे आ रहा है जी, 7 महीने पड़े हुए हैं। 7 महीने अच्छी खुराक दें, अच्छी गंदों में वंडा लगाएं माशाल्लाह से, अच्छी ग्रोथ करेंगे, अच्छा कद काट निकाल के अच्छे माशाल्लाह वजन करके आपका 50 से 60 हज़ार का बकरा सेल होता है। और ये नंबर 3 पे आ रहा है माशाल्लाह प्योर वाइट हीरा माशाल्लाह। ये सारे बकरे एक साथ आपको मिलेंगे इंशाल्लाह। ये नंबर 3 पे माशाल्लाह ये चीज़ आ रही है, ये भी चेक करें माशाल्लाह। हटा यार। और जी ये 4 नंबर पे आ रहा है माशाल्लाह, बेहतरीन चीज़ है और खूबसूरत क्वालिटी में माशाल्लाह। ये 4थे नंबर पे ये चीज़ भी देखें, प्योर वाइट नुकरे राजनपुरी गुलाबी माशाल्लाह से। ये होते हैं माशाल्लाह ओरिजिनल चीज़ें। और अल्हम्दुलिल्लाह से खुद भी शौक़ करें, दोस्तों को भी शौक़ करवाएं। ये बकरे ईद तक अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी खिदमत करें तो अच्छे पैसों में सेल होंगे। रेट आपको जो है ना 0316 74 78 083 और 0332 725 18 17 वाला नंबर पर इंशाल्लाह आपको रेट भी बताएंगे इनके। टोरी बन यार ज़रा छोड़े कान। ये चीज़ देखें माशाल्लाह जी फ्रेंड्स। और ये 5वें नंबर पे आ रहा है, इसको भी चेक करें माशाल्लाह। लंबाई देखें और क्वालिटी और खूबसूरती माशाल्लाह चेक करें आप दोस्तों माशाल्लाह। ये देखें, ये आ रहा है 5वें नंबर पे यार। और ये 6ठे नंबर पे आ रहा है, इसको भी चेक करें माशाल्लाह। प्योर गुलाबी माशाल्लाह बकरे हैं और ख़ूबसूरती चेक करें माशाल्लाह से। हाइट और लंबाई देखें माशाल्लाह बकरों की। ये चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह से मौजूद है, बहुत प्यारे बकरे माशाल्लाह, नायाब हीरे हैं। और ये 9वें नंबर पे हैं, 7वें नंबर पे ये आ रहा है। ये 7वें नंबर पे आ रहा है टाइगर जी माशाल्लाह। चेक करें हाइट और नखरा देखें बकरे का माशाल्लाह, बहुत प्यारा और ज़बरदस्त चीज़ माशाल्लाह से मौजूद है। ये चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह से होते हैं नायाब हीरे। और ये 7वें नंबर पे 8वें नंबर वाला भी आपको दिखाते हैं। और ये 8वें नंबर पे खड़ा हुआ माशाल्लाह टाइगर, बहुत प्यारी चीज़ माशाल्लाह, वीआईपी माशाल्लाह, खूबसूरत क्वालिटी माशाल्लाह। ये होती है नस्लें अल्हम्दुलिल्लाह से। आराम से 50 से 60 65 हज़ार का एक बकरा सेल होगा। 8 महीने खिदमत करें, अच्छी रोज़ी देंगे आपको इंशाल्लाह। महीने हैं 7। और ये जी अलग एक आपको बकरा मिलेगा, ये खसी है और दांतों में अभी 2 दांत हो रहे हैं। वो 8 बकरे जो ना अलग कीमत में मिलेंगे आपको। ये जो मिलेगा ये भी अलग कीमत में मिलेगा। वो 8 एक साथ हैं और ये अकेला मिलेगा आपको माशाल्लाह। ये अभी फ्रेश 2 दांत हो रहा है। इसके दांत दिखाओ यार, ये दांत भी देखो इस बकरे के माशाल्लाह, प्योर अभी 2 दांत हुए हैं माशाल्लाह। खसी बकरा है और अभी है भी खसी माशाल्लाह। हाइट देखें और खूबसूरती चेक करें माशाल्लाह। टाइगर है जी ये।